इसी अकीदत और इसी मोहब्बत के साथ हुजूर की बारगाह में सब दोस्त सबाब मिल के दुरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। बुजुर्गों के कदमों में बैठे हैं, न जाने किसकी ज़ुबान से बात निकले, सबका बेड़ा पार हो जाए। मैं आज अपने कलाम का आगाज़ हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह आपके कलाम से करूँगा। सब दोस्त सबाब बड़ी मोहब्बत के साथ सुनिएगा, पढ़िएगा, इंशाअल्लाह ज़रूर लुत्फ़ आएगा। दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि जे इवें दा पढ़ना है ना तो फिर असीं सलाम पढ़ लेना, इवें नहीं। ये तो आपां चंद दोस्त बैठे हैं तो बड़ी मुहब्बत वाले बैठे हैं तो ज़ौक वाले बैठे हैं। तो मैं नहीं चाहता कोई ऐसा कलाम पढ़िया जाए कि तार नाल तार मिल जाए तो कोई और ही करंट लग जाए। तो मिल के जरा मुहब्बत नाल जरा चस आ जानी चाहिए। सल्लल्लाहु अलैहि फारसी कलाम है, उलमा बैठे ने, इन्हां दियां दुआवां लवांगे इंशाअल्लाह। अर्शस्त कमी पाए ज़ैवान मुहम्मद, ऐवान मुहम्मद। अर्शस्त कमी पाए ज़ैवान मुहम्मद, ऐवान मुहम्मद। जिब्रील अमी खादिम दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद। जिब्रील अमी खादिम दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद। तौरात के बर मूसा इंजील बैसा, तौरात के बर मूसा इंजील बैसा। पैदा आया अस्त बचश्मान मुहम्मद, चश्मान मुहम्मद। पैदा आया अस्त बचश्मान मुहम्मद, चश्मान मुहम्मद। जिब्रील अमी खादिम दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद। आज़ाद खुदा बंद के मखफीस बालम, आज़ाद खुदा बंद के मखफीस बालम। शुद्ध महव बयक नुक्ता से फुरकान मुहम्मद, फुरकान मुहम्मद। जिब्रील अमी खादिम दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद। और शेर साहब
सामने तो फिर कलम ही तोड़ता। आप फरमाते यक जांच कुनत सादिए मिस्कीन के दो सद जान, यक जांच कुनत सादिए मिस्कीन के दो सद जान, साजे मुफिदाए सग दरबाने मुहम्मद, दरबान मुहम्मद, साजे मुफिदाए सग दरबान मुहम्मद, यक जांच कुनत सादिए मिस्कीन के दो सद जान, यक जांच कुनत सादिए मिस्कीन के दो सद जान, साजे मुफिदाए सगे दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद, जिब्रील अमीन खातिम दरबान मुहम्मद, दरबान मुहम्मद।